ट्रेन एक प्रकार का परिवहन साधन है जो पटरियों, रेल की लाइनों पर चलती है और इंजन द्वारा खींचे जाने वाले डिब्बों, कोच का समूह होती है। यह यात्रियों और माल ढोने के लिए उपयोग की जाती है। ट्रेन में इंजन और कई डिब्बे होते हैं। यह बिजली, डीजल या स्टीम से संचालित हो सकती है। ट्रेनें लंबी दूरी की यात्रा, शहरी यातायात, पैके मेट्रो और माल ढुलाई के लिए प्रमुख साधन है। यह धीमी गति से लेकर हाई स्पीड बुलेट ट्रेन तक चल सकती है। ट्रेन परिवहन का एक कुशल और पर्यावरण के अनुकूल साधन है।